अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं फिर आपको दिखाने वाला हूँ अपने पुरानी वाली ओल्ड कॉलोनी सेटअप का जो है थोड़ा सा अपडेट कि लास्ट क्लच चल रहा है, जिसकी ब्रीड आप देख लीजिए माशाल्लाह। इसमें 2 चिक्स आ चुके हैं और इसके अंडे सारे में नहीं निकलेंगे, लेकिन 2 चिक्स और बेहतरीन। और इसमें 4 चिक्स हैं और चारों के चारों बहुत हेल्थी, बहुत बेहतरीन हैं। लास्ट क्लच चल रहा है और बस इसके बाद जो है ब्रीड स्टॉप हो जाएगी। स्टॉप करना है, मैं स्टॉप करा दूँगा। ये 1 चिक है इसमें माशाल्लाह, इसकी मादा 1 ही चिक निकाली है। माशाल्लाह इसमें भी जो है 2 चिक हैं, बाकी अंडे हैं। इनका क्या हाल है, इन्होंने 4 अंडे ले दिए हुए हैं और अभी चिक्स नहीं आए हुए हैं। इनको बड़ी तेज़ी है। ये बार बार अंडा कर दे रही है। इसमें भी 4 चिक्स हैं माशाल्लाह। इसके ब्रीडिंग प्रोग्रेस देख सकते हैं आप, बढ़िया चिक्स निकले हुए हैं। वो जो चिक्स जख्मी हुआ था उसकी माँ ने कवर कर लिया है। 1 ही चिक है लेकिन ठीक है। अब आपस में झगड़ा करते हैं और मारपीट हो जाती है। उसने अपने बच्चे को बचा लिया है और फिलहाल नहीं है कुछ भी इसमें। इन्होंने फिर अंडे लेकर दिए हैं माशाल्लाह। इन्होंने भी अंडे ले दिए हैं। बच्चे देखिए फर्स्ट क्लास हेल्थी हैं। 4 चिक्स हैं इसमें भी। छेड़ना अभी बेहतर नहीं होगा, इनके पास कोई एग नहीं है। मदर ट्रेसर जो है अल्हम्दुलिल्लाह सारी मटकियों में बच्चे हैं। अभी बहुत अच्छी प्रोग्रेस है। अब इस क्लच के बाद जो है कोई भी जो है, अब सीजन तो ऑफ हो ही रहा है, लेकिन इसके बाद जब अंडे नेस्ट आउट हो जाएंगे, बच्चे नेस्ट आउट हो जाएंगे, तो उसके बाद जो है इसमें कोई ब्रीड नहीं ली जाएगी, तो खाली कर दिया जाएगा। इनको मैंने जो है सेपरेट किया है। इसमें से अब ये शिफ्ट होंगे बड़े वाले केज में। 3 पेयर हैं, छोटे बड़े सभी हैं। और
इनको आज शिफ्ट कर देना है ऊपर बड़े वाले केज में, क्योंकि इसको खाली करना है। तो अभी बाकी जो हैं मादाएँ एग लेकर चुकी हैं, जिनके कुछ के चिक्स निकले हुए हैं, तो इनको छोड़ दिया है मैंने। जैसे जैसे वो सब अपने बच्चे में स्टार्ट करती जाएंगी, वैसे वैसे इनके जो है बाहर निकालता जाऊंगा मैं। चलते हैं ऊपर छत पे। तो मैं ये आ चुका हूँ और छत वाली कॉलोनी में, जो छत पे मेरे बर्ड की कॉलोनी है। गेट ओपन किया है और थोड़ा सा एक दो दिन का ये स्ट्रेस में काटेंगे, क्योंकि इन लोगों के लिए नई जगह होगी ये। और ये मैंने इसको खोल दिया है, अब ये देखना है इनकी रिलीजिंग। I think I inside of the colony. ये निकले दो, चलो आउट। ये आ गई है, वेरी गुड। आउट ऑफ बॉक्स हो एडजस्ट हो जाएंगे, क्योंकि इन लोग के लिए बच्चा है तो बता देंगे। जाओ वो निकल के गए। मदर टेरेसा को थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि 4 साल बाद निकली है उसके अंदर से। ये तो आ जा रहे हैं फिर से। Go and fly. एक्चुअली ये भी बच्चा है और फ्लाई करती नहीं है, तो थोड़ा सा इसको सरवाइव करना पड़ेगा। कर लेगी सरवाइव। नई जगह देख के थोड़ा सा लग रहा होगा, लेकिन ये है ये 3 चिक्स हैं, यहाँ कोई नहीं है। इसके चिक्स एक ही चिक बता दिए यार। उनके चारों के चारों माशाल्लाह बहुत हेल्दी चिक्स हुए हैं। ये भी सारे चिक्स बहुत हेल्दी हैं। इसमें 5 चिक्स हैं। ये एक के बाद फिर ले ही नहीं चाहिए किसी ने। ये एक चिक निकाला, लेकिन अभी तो निकाला और कुछ निकालती थी। अच्छा, उसकी फर्स्ट बीट थी।
फर्स्ट ब्रीड में एक चिक निकाला उसने। इनके भी सारे चिक बहुत बेहतरीन हैं, एकदम हेल्थी हैं और सब ठीक ठाक हैं। ये मेरा बनाया हुआ फाउंटेन है मेरे बर्ड्स के लिए, ताकि उसके वजह से इन लोगों का मदर टेरेसा को निकला नहीं जा रहा है। चलो जी मदर टेरेसा आ जाओ, बहुत सीधी है ये। तो ये है मेरे केज की कुछ अपडेट्स। थैंक यू फॉर वाचिंग, हैव ए नाइस डे। अपना ख्याल रखिए, अपने बर्ड्स का ख्याल रखिए और उनका ढेर सारी अच्छी डाइट दीजिए। थैंक यू।